अगर आप भी चाहते हैं कि हम हर नंबर पर अलग-अलग रिंगटोन लगाएँ तो आप आसानी से लगा सकते हैं। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, सबसे पहले अपने आप मोबाइल के कॉन्टैक्ट में चले जाना है। जैसे आप अपने मोबाइल के कॉन्टैक्ट में जाएँगे, आपको ऊपर 3 डॉट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जैसे आप 3 डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। जैसे ही सेटिंग वाले ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कॉन्टैक्ट रिंगटोन। ये जो कॉन्टैक्ट रिंगटोन है इसका मतलब ये है कि आप हर नंबर पर अलग-अलग रिंगटोन लगा सकते हैं। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे, आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा ऐड कंटेंट रिंगटोन का। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, आपको इंटरफेस देखने को मिलेगा। आप चाहे जिस भी नंबर पर जो रिंगटोन लगाना चाहते हैं वो लगा सकते हैं। जैसे हम इस पे रिंगटोन लगाना चाहते हैं, जैसे इस पे क्लिक करें, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन आ चुके हैं। आपको जो भी रिंगटोन अच्छा लगे, जो भी आपके मोबाइल में हो, उसे क्लिक कर कर आप इसे नीचे ओके पे क्लिक कर देना। जैसे ओके करेंगे, यहाँ पे देख सकते हैं ये रिंगटोन लग चुका है। अगर आपको रिंगटोन चेंज भी करना है तो आप यहाँ से इसे क्लिक करके रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। अगर आपको इसे डिलीट करना है तो आप डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे क्लिक करके रिमूव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना, फिर डिलीट हो जाएगा हमारा।